Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो मुखान आजी पिकनिक जाऊले से after church जाऊले से तो इते तो church कमी सब खत्म होने से तो मुखान जाऊले ready कुया से ये सामान कमी कुंबा ये ready कुइने से मैं अपने कन्या दिखाई दिवो आरो मुखान जाइने जगह दे पिकनिक करा मैं दिखाई दिवो इतु आसे मुखान पिकनिक ते लई जाऊले ला सामान खान इतुला बितर देवी सामान खान कुंबा खान दे आसे लिटिया दिखा दस ginger dry fish आरो इतु पता आरो इतुला बास्केट दे आसे मांसो खान आसे एते थाकिबो सब्जी लागा चावल खान कप प्लेट चा बनाइने खावले ला इतु खान भी बितर फाने आसे मुखान लई जाइने पिकनिक दे ताते जाइने पिकनिक स्पॉट ते बनाइने खावले से तो मुखान येते ब्रा सब इतु सामान खान अनिका रेडी करिने लई जाइने स्पॉट ते पकाइने खावले से So guys, इते तो मैं रेडी होइसे जावले करने पूरा रेडी सेट होइसे निका करिने मुखान ला गाड़ी मुखान के पिकअप करूले आहानाय तो गाड़ी के रुकी आसे इते आहानाय तो करने रुकी आसे इते तो मैं जगह दे पिकनिक स्पॉट पे पुंची शिकले आपने खान भी दिखाई दिबो तो वीडियो के साइड थकी Hello guys, इते मुखान पिकनिक ला स्पॉट पे पुंची ने से तो मुखान इतु टिक बागान दे एकजन मानु लागा पिक फार्म आसे तो मुखान येते पिकनिक स्पॉट ते रा मुखान कुखान करिना खावले से तो मुखान पिकनिक ते की करे इतु खान सब मैं पारे तो कैप्चर करिना आपने खान के दिखाई दिबो तो आपने खान वीडियो के साइड थकी भी पिक फार्म दे पिक बनाइना खाओ तो आसे मुखान ला पिकनिक स्पॉट ते Aku koin aja dia. Ginger aru garlic to sofa koi ase tapi badao ni roast kure ase kamu mujhe ahi Mas ke kichiule ruki ase moi ayo dangor do paise na eko wah sabi mas oh prawn bhi ase mas dangor dita paise
যেতিয়া মই খান পিকনিক যাই নে এতিয়া বৰ গৰ বুজি না আছে মই আই এম সো সৰি মই জাগা দেবৰা এইটো লাষ্ট লা ভিডিঅ'টো লব পাৰে নাই কিনে মানে পানী গিৰি যাইছে এনেকা হয় নে মখান সামান খান উঠাই নে এনেকা তাড়াতাড়ি ঘোরা দিও মখান তাড়াতাড়ি পলাই নে ঘৰতে পৌঁছি যাইছে এইটো কাৰণে মই লব পাৰে নাই লিবি আপনি খান কোন মই লা ভিডিঅ লাষ্ট চাই দিছে আপনি খান থ্যাংক ইউ সো মাচ and see you again on my next video bye bye